मैं डॉक्टर आरपी सिंह, होम्योपैथी चिकित्सक, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। यदि आपको किसी भी रोग से संबंधित कोई समस्या हो तो दिए गए नंबर पर निःशुल्क परामर्श हेतु कॉल अथवा व्हाट्सएप करें। आज मैं आपको श्वास खांसी रोगों के लक्षण अनुरूप दवा बताने जा रहा हूं। आप अंत तक पूरी वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनें। रोग के लक्षण: रक्त, काश, छाती में दर्द, खांसी में पीप, बलगम और रक्त के छींटे, यक्ष्मा की खांसी, पुराने शराबियों के अतिसार रोग और पुराने श्वास रोग में बधे हुए समय पर श्वास रोग का आक्रमण या रोग बढ़ जाता हो। उपचार: एनिसम, स्टेलेटम क्यू 5 मिनट सुबह 5 मिनट शाम। रोग के लक्षण: सूखी खांसी, कष्टदायक श्वास खाने के बाद ललाट में दर्द मालूम होना, छाती में दर्द और समस्त छाती के रोग लक्षण आगे झुकने पर कम होते हैं। उपचार: एस्क्लेपियम टीयू भरोसा क्यू 5 मिनट सुबह 5 मिनट शाम। रोग के लक्षण: घुटने में कष्ट, श्वास कष्ट के साथ बलगम निकले। उपचार: अमोनियम कास्टिकम क्यू 4 बूंद सुबह शाम। रोग के लक्षण: लंबी सांस लेने की बराबर इच्छा करे, सोने पर बोझ मालूम दे। उपचार: एडोनिस बर्नेलिस क्यू 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम। रोग के लक्षण: सांस में बदबू, छाती में कोई वस्तु अभी मालूम पड़े, फुसफुस सिकुड़े हुए हो, खांसी के समय हिचकी आवे, खांसने से रोग में बढ़ाव आए, उल्टी, सांस कभी कभी चले और यह क्रिया लेटने से ज़्यादा बढ़ जाए, दिल की चाल धीमी पड़ जाना और भारी हो जाए। उपचार: नाइग्रा क्यू 5 सुबह 5 शाम। धन्यवाद।